हेलो, सूरज कुमार टेक्निकल चैनल में आप लोगों का स्वागत है दोस्तों। देखिए, हम ऑनलाइन फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किए हैं। देखिए, जिजगा यूएसबी कार्ड 1.5 इंच 1.3 यूएसबी हब बोला जाता है। यूएसबी कार्ड यूएसबी हब बोला जाता है। इसको ऑनलाइन ऑर्डर किए हैं। अभी इसका हम पैकिंग को रिमूव करते हैं आप लोग के सामने। देखिए दोस्तों, ऑनलाइन ऑर्डर किए हैं। डेट देखिए, इसका बिल है। देखिए दोस्तों, का यूएसबी कार्ड ऑनलाइन ऑर्डर किए हैं। इसका काम देखिए आप लोग के सामने दिखाने जा रहे हैं। ये दोस्तों, इसका काम है यूएसबी को सपोर्ट किया जाता है। मोबाइल या पीसीबी में सपोर्ट कर सकते हैं। तो देखिए, यूएसबी 3 को सपोर्टेड है। मेमोरी कार्ड है। देखिए दोस्तों, सामने देखो, इसको ट्राई करते हैं, काम वर्क करता है या नहीं करता है। ये दोस्तों, मोबाइल में भी सपोर्ट करता है। देखिए दोस्तों, सपोर्ट कर गया। बॉल जल रहा है ब्लू कलर का।